Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Your physics teacher here. As you know, the chapter number 10, simple harmonic motion and waves, is under discussion. Today we will discuss the third example of simple harmonic motion, that is simple pendulum. In this topic you will discuss what is simple pendulum, how it is an example of simple harmonic motion, and what is the construction of simple pendulum, and the time period of simple pendulum, and the last we will discuss the important features of simple harmonic motion. Look at this figure. This figure shows the motion of object to and fro. In this figure, the body is moving to and fro about their mean position. Now, before proceed to our topic, firstly we will recall the definition of periodic motion. The motion which repeats itself after a fixed time interval is called periodic motion. The best example of periodic motion are the pendulum clock. Now, the construction of simple pendulum. Simple pendulum consists of a light string with a mass at the end which is free to swing and fixed at its upper end. Length of the simple pendulum. The length of the string from the point of suspension to the mass is called the length of pendulum. It is denoted by L and the unit of length is meter. Mean position of the pendulum. The central position of the pendulum is called the mean position of the pendulum. In this figure, it is labeled as B. Now, what is extreme position? The maximum displacement on either side of the mean position is called extreme position. In this figure, the position A and the position C are the extreme positions of the pendulum. Students, you know, the simple pendulum is example of simple harmonic motion. So, the motion of pendulum is to and fro motion. The ball moves to and fro. It rises to extreme positions on both sides and reverses its motion. The oscillation gradually dies down as the time passes. You will easily understand the motion of simple pendulum with the help of the video. Students, watch this video. It will help you to understand that simple pendulum is the example of simple harmonic motion and how the simple pendulum moves to and fro. Suppose the bob of a simple pendulum is in equilibrium. If we now take it to one side, left or right, and release it, it begins to move to and fro. This to and fro motion of a simple pendulum is called the oscillatory motion. One full to and fro motion of the pendulum is called an oscillation. The pendulum completes one oscillation when its bob, starting from its equilibrium position O, moves to one extreme position A, from there to the other extreme position B, and then back to O. Alternatively, an oscillation can also be measured as the movement of the bob of a pendulum from one extreme position A to the other extreme position B and back to A. I hope you understand very well with the help of this video. Now look at the diagram. This diagram helps you to understand more easily. इस डायग्राम में अगर आप देखें तो आपको ये फिगर जो शो हो रही है, जब ये अपनी मेन पोजीशन पे है सिंपल पेंडुलम, जब ये मास अपनी मेन पोजीशन पे है तो इसका वेट डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है एंड इसके ऑपोजिट जो फोर्स एक्ट कर रही है स्ट्रिंग में, दैट इज टेंशन, वो इसके ऑपोजिट एक्ट कर रही है. दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होने की वजह से ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर देती हैं और इस तरह यहाँ पर जो है वो मैस बिल्कुल रेस्ट पोजीशन पे है. लेकिन जब हम इसे एक्सटेंड करते हैं
ए पोजीशन तक, फॉर एग्जांपल हम इसे बी पोजीशन पे भी एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन जब हम इसे ए पोजीशन तक एक्सटेंड करेंगे तो क्या होगा, ए पोजीशन तक जाके अगर आप देखें तो वेट तो डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है लेकिन बॉडी तो डाउनवर्ड नहीं जा रही, तो हम यहाँ पे फोर्स को कंपोनेंट्स में रिजॉल्व कर देते हैं। आपने ऑलरेडी ये डिस्कस किया है इन प्रीवियस क्लास कि कैसे हम फोर्स को उसके कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करते हैं। दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट और एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स। तो आपको पता है कि थीटा के सामने जो कंपोनेंट है वो हमारे पास एम जी साइन थीटा है, यानी कि वो हमारे पास एफ वाई होता है। यहाँ पे हम फोर्स जो है वो वेट के बराबर है तो हम डब्ल्यू वाई कह लेते हैं, और जो हमारे पास थीटा के साथ जो कंपोनेंट है वो कॉस थीटा है। दैट्स वाई हमने यहाँ पे इसको रिजॉल्व कर लिया है, वेट इज एक्टिंग डाउनवर्ड और इसका जो कंपोनेंट है एक कंपोनेंट एम जी साइन थीटा और एक कंपोनेंट है एम जी कॉस थीटा। अब आप अगर इस फिगर को गौर से देखें और जो आपने वीडियो में भी देखा, क्या मैस डाउनवर्ड जा रहा था? नहीं। क्या मैस आपके पास इस तरफ जा रहा है जिस तरफ एम जी कॉस थीटा वाला कंपोनेंट है? नो। मैस आपके पास किस तरफ मूव करेगा? मैस मूव डायरेक्ट, मैस की जो मूवमेंट होगी वो किस तरफ होगी? टुवर्ड द मीन पोजीशन। और ये जो एम जी साइन थीटा का कंपोनेंट है फोर्स का, ये कौन सी फोर्स है? ये रीस्टोरिंग फोर्स है जो इसको मजबूर करेगी कि ये दोबारा अपनी मीन पोजीशन तक आए। और क्या ये मीन पोजीशन पे आने के बाद स्टॉप कर देगा? नो। आपने वीडियो में देखा कि ये स्टॉप नहीं करेगा, लेकिन वजह नहीं पता आपको। इसकी वजह क्या है कि इनर्शिया इस बॉडी की वो प्रॉपर्टी है जो इसे मजबूर करेगी कि अगर ये रेस्ट में है तो रेस्ट में रहे, अगर ये मूवमेंट में है तो मूवमेंट में रहे। तो क्या होगा कि ये आपके पास यहाँ पे आके स्टॉप नहीं करेगा, ड्यू टू इनर्शिया इट कॉन्टिन्यू इट्स मोशन और फिर ये दूसरी एक्सट्रीम पोजिशन तक बी में जाएगा, और जब ये बी पोजिशन पे जाएगा तो अगेन फिर रिस्टोरिंग फोर्स से मजबूर करेगी कि वो किस तरफ आए? मीन पोजिशन की तरफ आए। इसी तरह आपके पास जो है वो एक ऑसिलेशन कम्प्लीट हो जाएगी, जब बॉडी को हम ओ से ए तक लेके जाएंगे, ए से वो अगेन ओ पे आएगी, ओ से बी पे जाएगी और अगेन वो जब ए पे जाएगी तो एक ऑसिलेशन कम्प्लीट हो जाएगी। आई होप आपको इससे समझ आ गया होगा। अब ऑसिलेशन क्या है? द मोशन ऑफ अ मैस फ्रॉम इट्स एक्सट्रीम पोजिशन ए टू सी एंड बैक टू ए इज कॉल्ड एन ऑसिलेशन। यहाँ पे जो फिगर है उसमें मेन पोजिशन बी से शो है और जो लास्ट फिगर थी उसमें ओ से, तो इसलिए आपने कन्फ्यूज नहीं होना। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जो मिड में जो पोजीशन है, जो सेंट्रल पोजीशन है, वो मेन पोजीशन है, और जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है ऑन आइदर साइड ऑफ मेन पोजीशन, दीज आर कॉल्ड द एक्सट्रीम पोजीशन। ओके, तो ये आपके पास वन ऑसिलेशन है। नाउ टाइम टेकन फॉर वन ऑसिलेशन, कितना टाइम लगेगा एक ऑसिलेशन के लिए? द टाइम टेकन फॉर वन ऑसिलेशन इज वेरी शॉर्ट एंड देयरफॉर डिफिकल्ट टू मेजर एक्यूरेटली। हमारे लिए ये टाइम पीरियड इतना शॉर्ट होता है वन ऑसिलेशन का कि उसे हम एक्यूरेटली मेजर नहीं कर सकते। दैट्स वाई टू फाइंड द टाइम टेकन वी फाइंड द टाइम टेकन फॉर लार्ज नंबर से 20 ऑसिलेशंस। तो इसलिए हमें कम अज कम 20 ऑसिलेशन का टाइम नोट करना पड़ता है विद द हेल्प ऑफ स्टॉप वॉच, फिर हम उससे वन ऑसिलेशन का टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं। नाउ पीरियोडिक टाइम ऑफ द सिंपल पेंडुलम, द टाइम टेकन टू कम्प्लीट वन ऑसिलेशन इज कॉल्ड द पीरियोडिक टाइम ऑफ द सिंपल पेंडुलम, और आप टाइम पीरियड भी कह सकते हैं। वन ऑसिलेशन कम्प्लीट करने में जितना टाइम पीरियड लगेगा, जितना टाइम लगेगा वो इसका क्या कहलाएगा? टाइम पीरियड कहलाएगा। और इसको हम किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। द टाइम पीरियड ऑफ सिंपल पेंडुलम इक्वेशन जो है वो हमारे पास जो दी गई है कैलकुलेट करने के लिए, वो क्या इक्वेशन है? द पीरियड ऑफ द पेंडुलम टी इज रिलेटेड टू द लेंथ बाय द रिलेशन टी इज इक्वल टू 2π अंडर रूट एल ओवर जी। दिस इक्वेशन इज हेल्पफुल टू कैलकुलेट द टाइम पीरियड ऑफ सिंपल पेंडुलम। यू हैव नो नीड टू ड्राइव दिस रिलेशन बिकॉज इन योर टेक्स्ट बुक ओनली फार्मूला इज गिवन, यू विल ड्राइव दिस रिलेशन इन द नेक्स्ट क्लास। ओके, नाउ वट आर द इम्पॉर्टेंट फीचर्स ऑफ सिंपल हारमोनिक मोशन। इम्पॉर्टेंट फीचर्स का क्या मतलब है कि वो कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक, वो क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए बॉडी के अंदर जिससे हमें पता चले कि उसकी मोशन सिंपल हारमोनिक मोशन है। अब बॉडी एग्जीक्यूटिंग सिंपल हारमोनिक मोशन वाइब्रेट्स अबाउट इट्स मेन पोजिशन। सबसे पहली कंडीशन क्या है कि बॉडी ने अपनी मेन पोजिशन के इर्द गिर्द वाइब्रेट करना है, और नेक्स्ट क्या है, इट्स एक्सेलरेशन इज ऑलवेज डायरेक्टेड टूवर्ड द मेन पोजिशन।
पोजीशन, इसकी एक्सेलरेशन हमेशा मेन पोजीशन की तरफ होनी चाहिए। जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था मैस अटैच्ड टू स्प्रिंग में कि जब बॉडी मेन पोजीशन से दूर जा रही होती है तो क्या होता है, उसकी एक्सेलरेशन बढ़ रही होती है और वेलोसिटी में क्या आ रहा होता है, डिक्रीज हो रही होती है। लेकिन फिर उसने दोबारा किस तरफ आना है, अपनी मेन पोजीशन की तरफ आना है। नेक्स्ट कंडीशन क्या है, द मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन इज ऑलवेज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू इट्स डिस्प्लेसमेंट। देखें इसमें आपको ये बात पता चल गई कि एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड डायरेक्टली प्रोपोर्शन है किसके, उसके डिस्प्लेसमेंट के फ्रॉम द मेन पोजिशन। जितनी ज्यादा डिस्प्लेसमेंट होगी उतनी उसमें एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगी। फॉर एग्जाम्पल एक्सेलरेशन इज जीरो एट मेन पोजिशन एंड मैक्सिमम एट एक्सट्रीम पोजिशन। लास्ट लेक्चर में भी मैंने एक टेबल शो किया था जिसमें आपको ये बात बताई थी कि जो एक्सेलरेशन होती है वो मेन पोजिशन पे जीरो होती है जबकि एक्सट्रीम पोजिशन पे मैक्सिमम होती है, और वेलोसिटी जो है इज मैक्सिमम एट मेन पोजिशन एंड जीरो एट एक्सट्रीम पोजिशन। क्योंकि जब हम बॉडी को डिस्प्लेस करते हैं तो हर सूरत उसको रिस्टोरिंग फोर्स मेन पोजिशन की तरफ लाती है, और मेन पोजिशन की तरफ आते हुए उसकी स्पीड मैक्सिमम होती है और बिल्कुल मेन पोजिशन तक आके वो मैक्सिमम हो जाती है। लेकिन जब वो मेन पोजिशन से दूर जा रही होती है तो फिर उसकी स्पीड में कमी आ जाती है। दैट्स वाई उसकी जो वेलोसिटी है वो मेन पोजिशन पे मैक्सिमम होगी और एक्सट्रीम पोजीशन पे जीरो होगी। दिस इज योर होम टास्क, आपने ये सारे टॉपिक्स को लर्न करना है स्टार्ट से लेके सिंपल पेंडुलम तक, और आपने इस टॉपिक में जो फार्मूला गिवन है विद द हेल्प ऑफ दिस फार्मूला यू हैव टू सॉल्व द न्यूमेरिकल 10.1 to 10.5। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।